एक किसान था जिसकी एक प्यारी मुर्गी रोज उसके बच्चों के लिए अंडे देती थी। किसान उसे परिवार का हिस्सा मानता था। एक दिन भयंकर तूफान आया, बाड़ा टूट गया और मुर्गी के चूजे खतरे में पड़ गए। किसान भागकर पहुंचा, लेकिन तभी उसने देखा मुर्गी अपने पंख फैलाकर चूजों को बचाए खड़ी है। खुद भीगती रही पर बच्चों को सूखा रखा। तूफान थमने के बाद किसान ने मुर्गी को हल्के से उठाया और भावुक होकर बोला, क्या फायदा इतनी मेहनत का, किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।